बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गायटन का चैप्टर नंबर 23 स्टार्ट करेंगे, हार्ट वाल्व्स एंड हार्ट साउंड्स, वेल्वुलर एंड कंजेनिटल हार्ट डिफेक्ट्स। ठीक हो गया। सबसे पहली बात यार, हार्ट की साउंड हमेशा तब प्रोड्यूस होनी है जब इसके वाल्व्स क्लोज होंगे। वाल्व की ओपनिंग से कभी साउंड प्रोड्यूस नहीं होगी। ठीक है, वाल्व की क्लोजिंग से साउंड प्रोड्यूस होगी। कैसे होगी अभी हम डिस्कस करते हैं 1 मिनट में। ठीक है, उसके बाद हार्ट साउंड्स हैं यार, नॉर्मल 2 हार्ट साउंड्स हैं। ठीक है, तो वो कौन सी हार्ट साउंड्स हैं जी? आपके पास लब और डब है, S1 और S2 भी कहते हैं, फर्स्ट और सेकंड हार्ट साउंड भी कहते हैं। इसके अलावा प्रोड्यूस कब होती है? जब आपके पास एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व क्लोज होगा तो S1 प्रोड्यूस होगी, जो बेसिकली कब होता है? जब आपका वेंट्रिकुलर सिस्टली स्टार्ट होती है। इस तरह जब आपकी वेंट्रिकुलर डैशली स्टार्ट होती है तो आपके पल्मोनरी और एओर्टिक वाल्व जो हैं वो ओपन हो जाते हैं। ठीक है, जिसकी वजह से आपके पास सेकंड हार्ट साउंड प्रोड्यूस होती है। ठीक है, अब उसके बाद आता है जी फर्स्ट हार्ट साउंड एसोसिएटेड विद द क्लोजर ऑफ द एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व। लेकिन बेसिकली हुआ क्या, देखते हैं हम लोग क्या हुआ। हुआ कुछ ऐसा भाई कि ये समझो ये आपका था एट्रिया, ठीक है, और ये आपका था वेंट्रिकल। ठीक है, तो क्या हुआ कि ये था आपका नॉर्मल ब्लड का फ्लो जब वाल्व था ओपन। जब हुआ वाल्व क्लोज, तो वाल्व के क्लोज होने से क्या हुआ कि एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व हुआ क्लोज। यहाँ पे जो ब्लड था उसने इस वाल्व को पुश किया। जब उसने इस वाल्व को पुश किया तो क्या हुआ? हुआ कुछ भी नहीं। ये वाल्व जो था वो थोड़ा सा बल्ज हो गया अपवर्ड। ठीक है, बल्ज हो गया, ठीक हो गया। अब जब ये बल्ज हो गया तो इसने क्या किया? वापस रिकॉइल किया कोर्डी टेंडनी की वजह से या अपने इलास्टिक रिकॉइल प्रेशर से। जब इसने वापस बल्ज किया तो वाइब्रेशन हुई ब्लड की। वाइब्रेशन हुई जब वो इससे टकराया, वाइब्रेशन हुई जब वो इससे टकरा के वापस आया, वाइब्रेशन हुई जब तो ये वाइब्रेशन होगी ब्लड के अंदर, वेंट्रिकल की वॉल्व के अंदर और ये वॉल्व्स के अंदर। ठीक है, जिसकी वजह से हमारे पास एक वाइब्रेशन से साउंड जनरेट होगी जो हमारे पास जो है फर्स्ट हार्ट साउंड होगी, क्योंकि ये एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व के क्लोजर से जनरेट हुई थी। ठीक हो गया। अब ये सारा कुछ इन्होंने लिख दिया जी इस पैराग्राफ के अंदर। ठीक है, अब यही बात वो डिस्कस कर रहे हैं इस पैराग्राफ के अंदर, लेकिन इस पैराग्राफ में वो डिस्कस कर रहे हैं इन रिलेशन टू द एओर्टिक एंड द पल्मोनरी वाल्व्स। ठीक है, तो जो एओर्टिक और पल्मोनरी वाल्व्स हैं जब वो क्लोज होते हैं तो उनके क्लोजर से क्या होगा? एओर्टिक पल्मोनरी वाल्व, इसके अलावा हमारे पास इलास्टिक आर्टरीज या पल्मोनरी ट्रंक की वाल्व और हमारे पास ब्लड, इनकी रिवर्बरेशन से हमारे पास साउंड प्रोड्यूस होगी और ये हमारे पास सेकंड हार्ट साउंड होगी। ठीक है, अब उसके बाद आता है जी फर्स्ट और सेकंड हार्ट साउंड का थोड़ा सा डिफरेंस दिया इन्होंने। ठीक है, क्या डिफरेंस है जी? जो फर्स्ट हार्ट साउंड है उसका ड्यूरेशन थोड़ा सा ज़्यादा है, वो 0.14 सेकंड के लिए लास्ट करती है। ठीक है, जो कि सेकंड हार्ट साउंड है वो 0.11 सेकंड के लिए लास्ट कर रही है। डिफरेंस क्यों है जी? डिफरेंस इसलिए है कि जो आपका वाल्व है ना, सेमिलिनर वाल्व हैं, ये स्टिफ हैं, ये टॉट हैं। ये वाल्व टॉट हैं, ये ज़्यादा वाइब्रेट नहीं करते। जब ये ज़्यादा वाइब्रेट नहीं ना करते तो हार्ट की साउंड कम ड्यूरेशन के लिए रहती है। लेकिन उसके आगे हम देखते हैं फ्रीक्वेंसी, तो फर्स्ट हार्ट साउंड की फ्रीक्वेंसी कम होती है, सेकंड हार्ट साउंड की फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होती है। इसमें क्या वजह है? इसमें वजह 2 हैं बेसिकली, कि एक तो आपका सेमिलिनर वाल्व स्टिफ हैं, वो उनकी फ्रीक्वेंसी ज़्यादा जनरेट करेंगे। दूसरी बात है कि उन्होंने जिसमें पंप करना है, यानी कि जो इलास्टिक आर्टरीज और पल्मोनरी ट्रंक हैं उनका हमारे पास जो है, जो उनकी इलास्टिक कोफिशिएंट है वो ज़्यादा है। ठीक है, जिसकी वजह से उनकी फ्रीक्वेंसी ज़्यादा जनरेट होगी। ठीक हो गया, तो ये हमारे पास था फर्स्ट और सेकंड का थोड़ा सा डिफरेंस। अब आगे हमारे पास आती है थर्ड और फोर्थ हार्ट साउंड। ठीक है, तो सबसे पहले देखो जी थर्ड हार्ट साउंड। अच्छा जी, थर्ड हार्ट साउंड कैसे जनरेट हुई? हम लोगों ने कहा कि देखो भाई, इसकी समझने के लिए ना एक ऐसी मिसाल लो कि समझ लो ये यार, देखो ये समझो तुम लोगों के पास ना एक वेंट्रिकल है। ठीक है, अब ये वेंट्रिकल था, अब इसके अंदर थोड़ा सा ब्लड पहले ही था। ठीक है, जब इसके अंदर ब्लड आया ना थोड़ा और, इसने वॉल्स को स्ट्रेच किया, डिस्टेंड हुआ, तो बेसिकली ये हार्ट साउंड का प्रोड्यूस होती है स्ट्रेचनिंग और डिस्टेंडिंग ऑफ द वेंट्रिकल्स की वजह से। और ये वॉल्स का हार्ट साउंड कब प्रोड्यूस होती है? ये हार्ट साउंड प्रोड्यूस होती है मिडल थर्ड ऑफ द डेस्ली के अंदर। ठीक है, अब सवाल ये आता है कि भाई स्टार्ट में क्यों नहीं हो सकती थी? स्टार्ट में इसलिए नहीं हो सकती थी क्योंकि हमारे पास स्टार्ट में इसके अंदर वॉल्यूम ही नहीं था, इसके अंदर ब्लड का वॉल्यूम ही नहीं था। एक सर्टन वॉल्यूम आएगा तब भी तो ये डिस्टेंड कर सकेगी, तब भी तो रिवर्बरेशन होगी, तब भी तो साउंड प्रोड्यूस होगी। ठीक है, इसलिए मिडल थर्ड ऑफ द डेस्ली के दरमियान हमें सुनाई देगी साउंड S3। और नॉर्मली ये साउंड बहुत कम होती है, हम लोग इसे नॉर्मली सुन नहीं सकते। और अगर ये ओल्डर पीपल्स में हो, यंग्स के अंदर ये नॉर्मल है। ठीक है, लेकिन अगर ये ओल्डर इन्फेंट्स के अंदर हो तो ये हमें हार्ट फेलियर जो है इसके बारे में भी बता सकती है। अब आती है जी फोर्थ हार्ट साउंड। ठीक है, बेसिकली फोर्थ हार्ट साउंड एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन की साउंड है। ठीक है, अब ये देखो क्या हुआ समझ लो ये कि ये आपका था एट्रिया, ठीक है ना, और ये आपका था वेंट्रिकल। ठीक है, अब क्या होगा? अब ये होगा कि नॉर्मली हमें पता है कि यहाँ पे 80% जो है ना ब्लड पैसिव वेंट्रिकुलर फीलिंग से आता है। ठीक है, और 20% एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन से आना है। लेकिन 2 कंडीशंस हो सकती हैं आपके पास, यहाँ तो ये वेंट्रिकल का मैस ही बड़ा था, ठीक है, यहाँ फिर ये स्टिफ था, ये टॉट था, इसकी कॉम्प्लायंस कम थी, तो इसने क्या किया? पैसिव फीलिंग से ज़्यादा फ़ायदा नहीं उठाया। एज अ रिज़ल्ट दोनों केसेस में होना क्या है? हुआ ये कि आपके राइट हार्ट पे बहुत ज़्यादा जोर पड़ा,
एट्रियम पे, सॉरी एट्रियम पे जोर पड़ा, एट्रियम ने कॉन्ट्रैक्शन से जब ब्लड को पंप किया ना वेंट्रिकल के अंदर, उसकी वजह से एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन की वजह से साउंड प्रोड्यूस हुई, जिसको हम लोगों ने कहा फोर्थ हार्ट साउंड। और ये नॉर्मली प्रेजेंट नहीं होती, अगर ये प्रेजेंट है इसका मतलब है कि लेफ्ट वेंट्रिकल जो है हाइपरट्रोफीड हो चुका है, ठीक है। और ये साउंड थर्ड और फोर्थ हार्ट साउंड नॉर्मली बहुत फीबल होती हैं, ये हार्ट साउंड्स इतनी आसानी से नहीं सुनी जा सकती। अच्छा, और उसके बाद अब ये हमारे पास आ गया आगे, अगर देखो ना ऑस्कल्टेशन। व्हाट इज़ ऑस्कल्टेशन? ऑस्कल्टेशन हमें पता है भाई, हियरिंग ऑफ द साउंड बाय पुटिंग प्रोसीजर ऑन आर चेस्ट, ठीक है, जो भी हम करेंगे, ठीक है, उससे जो साउंड प्रोड्यूस होगी उसको हमने ऑस्कल्टेशन कहा, सुनी हमने। अच्छा, अब ऑस्कल्टेशन जो है ना, इसके लिए इन्होंने ये डिफरेंट एरियाज़ दिए हुए हैं, ठीक है। अब ये एरियाज़ हम वैसे भी रट्टा मार सकते हैं, बहुत आसान सी चीज़ है यार, इसको रट्टा का मारना है। ये देखो, ये हमारे पास हार्ट है ना, ठीक है, हम लोगों को पता है हार्ट की एक्सिस डेविएशन है लेफ्ट साइड पे ना, ठीक है, समझ लो ये ऐसे आपका हार्ट पड़ा हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोगों को पता है कौन सा एरिया है, माइट्रल एरिया है। यहाँ पे हम लोगों को पता है कौन सा एरिया है, ये समझो ये लेफ्ट साइड है ना, ठीक है, और ये राइट साइड है, ठीक है। तो ये समझो आपका माइट्रल एरिया है, माइट्रल वाल्व है, ठीक है, और ये आपका ट्राइकस्पिड वाल्व है, ठीक है। इस तरह यहाँ से यहाँ को जा रहा होता है आपका पल्मोनरी वाल्व, और यहाँ को जा रहा होता है आपको, ठीक है। तो अब इसका जो साउंड है, माइट्रल एरिया की जो साउंड है, माइट्रल वाल्व की जो साउंड है, वो आपको कहाँ पे, इस तरफ सुनाई देती है, और ये वाली जो साउंड है वो इसके थोड़ी सी इस तरफ सुनाई दे देती है, ठीक है। इस तरह अगर हम लोग ये देखते हैं पल्मोनरी वाल्व की साउंड, तो वो यहाँ से ऐसे को जा रही है, तो वो समझ लो आपको यहाँ पे थोड़ी करके सुनाई देगी, ठीक है। और ये जो है वो यहाँ से जो आपका एओर्टिक वाल्व होता है, एओर्टा है वो, तो वो आपको यहाँ पे करके सुनाई देगी, बस ठीक हो गया। तो ये हम लोगों ने देखा, ये हमारे पास जो है वो एरियाज़ है। अब ये एरियाज़ जो है वो स्पेसिफिकली डेजिग्नेट भी किए गए हैं, जिस तरह ये देखो, यहाँ पे हमें माइट्रल एरिया की आवाज़ ज़्यादा अच्छी आ रही है, ठीक है, जो हमारे पास बेसिकली फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस है, ठीक है, मिड क्लेविकुलर लाइन में। इस तरह ये भी है आपके पास, कौन सा एरिया जी, ये आपके पास ट्राइकस्पिड वाल्व का एरिया, ये आपके पास पल्मोनरी वाल्व का एरिया, और ये आपके पास एओर्टिक वाल्व का एरिया। वैसे हमें पूरी चेस्ट के ऊपर ये आवाज़ें सुनाई देंगी, ऑस्कल्टेशन पूरी चेस्ट के ऊपर होगी, लेकिन ये वो एरियाज़ हैं जो स्पेसिफिक कर दिए गए हैं कि इन एरियाज़ में इन हार्ट की जो साउंड्स है ना वॉल्स की, वो ज़्यादा प्रोमिनेंट होंगी। फ़ायदा होता है इसका, वो हम आगे जाके थोड़ा डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद आता है जी फोनोकार्डियोग्राम। तो व्हाट इज़ फोनोकार्डियोग्राम? यार एक बड़ी सिंपल सी चीज़ है। व्हाट इज़ फोनोकार्डियोग्राम? एक डिवाइस है, ठीक है, जिसके ज़रिए से हम लोगों ने क्या करना है, हार्ट की साउंड्स को मेजर करना है, ठीक है, हार्ट के साउंड्स को रिकॉर्ड करना है बेसिकली। वो फोनोकार्डियोग्राम होते हैं, और उससे जो रिकॉर्डिंग होती है उसको हम कहते हैं फोनोकार्डियोग्राफ। ये देखो, ये जो सामने दिया हुआ है फोनोकार्डियोग्राम, सॉरी ये फोनोकार्डियोग्राम्स आगे दिए हुए हैं, ठीक हो गया। फोनोकार्डियोग्राम सॉरी डिवाइस वो रीडिंग होती है, और फोनोकार्डियोग्राफ आपके पास मशीन होती है, ठीक है। अब उसके बाद हम लोगों ने देखा कि वाल्वुलर लेजन्स एंड देयर इफेक्ट्स ऑन द हार्ट साउंड्स, ठीक है। तो वो आपके पास आता है जी रीह्यूमेटिक फीवर है। अच्छा यार, रीह्यूमेटिक फीवर ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है, ऑटो इम्यून डिसऑर्डर की बेसिस तो पता ही है, ठीक है। तो रीह्यूमेटिक फीवर में बेसिकली क्या हुआ कि हमारे पास एक टॉक्सिन है जिसको हम कहते हैं स्टेप्टोकोकल टॉक्सिन, ठीक है। अब ये जो स्टेप्टोकोकल टॉक्सिन था ना, ये क्या करेगा, ये हमारे पास टॉक्सिन है, हमें डिस्ट्रॉय करने की कोशिश करेगा, तो हमारा जिस्म जब इनके खिलाफ एंटीबॉडीज़ प्रिपेयर करेगा। अब ये जो एंटीबॉडीज़ हैं ये क्या करेंगी, सिर्फ स्ट्रेप्टोकोकस के टॉक्सिन को नहीं मारेंगी, ये हमारे बॉडीज़ के टिश्यूज़ के खिलाफ भी रिएक्ट करना शुरू कर देंगी। और उसमें जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टिश्यूज़ हैं वो हमारे हार्ट के वाल्व्स हैं, ठीक है। तो ये जो स्ट्रेप्टोकोकस टॉक्सिन के खिलाफ एंटीबॉडीज़ बनेंगी, हमारे वाल्व को भी ख़राब करना शुरू कर देंगी, ठीक है। तो इसको हम लोग कहते हैं जी वाल्वुलर लेजन्स हैं, ठीक है। और अगर 1 साल से ज़्यादा तक जो है वो रहें, ये 1 साल से ज़्यादा तक परसिस्ट कर सकती हैं, इनकी वजह से जो वाल्व की डिजीज़ हैं, क्योंकि इनकी एंटीबॉडीज़ 1 साल से ज़्यादा तक परसिस्ट करती हैं। हाँ, अब हमें इसमें क्या पता चलेगा कि जो माइट्रल वाल्व है ना, हमने देखा नॉर्मली कि जो माइट्रल वाल्व है वो ज़्यादा ख़राब होता है, ठीक है, सबसे ज़्यादा ख़राबी उसमें आती है। और उसके बाद जो है एओर्टिक वाल्व के अंदर उससे कम ख़राबी आती है, दूसरे नंबर पे एओर्टिक वाल्व आता है, ठीक है। अब आगे उन्होंने आपको एक कंसेप्ट दिया है स्टेनोसिस और रिगर्जिटेशन का। अच्छा, अब देख बेसिकली क्या हुआ, ये आपका ना हार्ट का समझ लो वाल्व है, ठीक है। अच्छा, अब ये उसके दो एंड के लीफलेट्स हैं, अगर ये दोनों लीफलेट्स जो हैं वो आपस में एडहेयर होना शुरू हो जाएं, ठीक है, तो इसकी वजह से क्या होगा कि वाल्व सही तरह ओपन नहीं होगा। जब वाल्व सही तरह ओपन नहीं होगा तो यहाँ से ब्लड को पंप करने में बहुत तंगी होगी, ठीक है। तो ये हमारे पास कौन सा वाल्व होगा, ये हमारे पास हो जाएगा जी स्टीनोस्ट वाल्व, ठीक है। दूसरी तरफ आपके पास आता है रिगर्जिटेटिव वाल्व। तो इसमें क्या होगा कि समझ लो एंड पे स्कार टिश्यू बन गया और एंड पे ये डिस्ट्रॉय हो गया थोड़ा सा। जब ये डिस्ट्रॉय हो जाएगा तो क्या होगा कि अब आ तो रहा है ब्लड, लेकिन ये पूरी तरह क्लोज नहीं होगा। जब क्लोज नहीं होगा तो रिगर्जिटेट हो जाएगा, बैक फ्लो हो जाएगा ब्लड का। इसको हम लोग कहते हैं
गरजीटेटेड वॉल। ठीक है, ये हमारा बेसिक सा प्रिंसिपल था, ये बेसिक प्रिंसिपल हम लोगों ने देख लिया। ठीक है, अब यहाँ पे वो क्या कहता है, एजिंग और एओर्टिक वाल्व की स्टेनोसिस में कोई रिलेशन है, तो बेसिकली वो कहते हैं कि इससे कंडीशन होती है जिसे हम कहते हैं सिनाइल कैल्सिफिक एओर्टिक वाल्व स्टेनोसिस। ये क्या कंडीशन है, ये वो कंडीशन है कि कैल्शियम जो है वो आपका डिपॉजिट हो जाता है एओर्टिक वाल्व के अंदर, जिसकी वजह से एओर्टिक वाल्व जो है वो स्टीनोस हो जाता है। अब यहाँ पे उसने कुछ उसके इफेक्ट्स बताए हैं कि अगर एओर्टिक वाल्व स्टीनोस हो जाएगा तो उससे क्या होगा, भाई क्या होगा, ये देखो ये आपका वेंट्रिकल है, ठीक है, और ये आपका समझ लो एओर्टिक वाल्व है, और ये किसमें ड्रेन करना है इसने, जाहिर सी बात है नीचे एओर्टा के अंदर ड्रेन करना है। ठीक है, अब ये जब ये वाल्व स्टीनोस हुआ होगा तो क्या होगा, आपका ख्याल है ये नॉर्मली ब्लड यहाँ से निकल सकेगा, नहीं ना, इसको क्या करना पड़ेगा, ज़्यादा ज़ोर लगाना पड़ेगा। जब ज़्यादा ज़ोर लगाना पड़ेगा तो ये अपनी हाइपरट्रोफी करवा ले। ठीक है, तो हम लोगों ने क्या देखा कि अगर स्टीनोसिस होगा ये, ठीक है, तो उससे वर्कलोड इंक्रीज़ हो जाएगा, जब वर्कलोड इंक्रीज़ हो जाएगा तो उससे लेफ्ट वेंट्रिकल जो है वो हाइपरट्रोफी कर लेगा अपनी। ठीक है, उसके बाद हम लोगों ने कहा कुछ पेशेंट्स के अंदर हम लोग देखेंगे कि जो इजेक्शन फ्रैक्शन है वो सेम रहता है, यानी कि इजेक्शन फ्रैक्शन में कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं आता, लेकिन उनका कार्डियक आउटपुट कम होता है। यानी कि देखो अगर हार्ट जो है उसकी हाइपरट्रोफी हुई है, कंसेंट्रिक हाइपरट्रोफी, दरमियान से उसका ल्यूमन समझ लो कम हो गया, अब वो ब्लड आएगा भी उसके अंदर कम, उसके अंदर से ब्लड निकलेगा भी कम। एज अ रिज़ल्ट क्या होगा कि इजेक्शन फ्रैक्शन तो मेंटेन हो जाएगा ना, ठीक है, क्योंकि इजेक्शन फ्रैक्शन हमें पता है किसकी रेशो होती है, एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम की और स्ट्रोक वॉल्यूम की, तो ये तो मेंटेन हो गई। ठीक है, लेकिन आपका कार्डियक आउटपुट कम हो जाएगा। ठीक है, तो वो क्या कहता है, वो कहता है ऐसी कंडीशंस जो हैं हमें उसका भी ख्याल रखना चाहिए, और उसके बाद जो है कंजस्टिव कार्डियक फेलियर वगैरह हो सकता है। ठीक है, और कहता है जी इस कंडीशन से जो था आपको क्या हो सकती है, एक्सर्शन रिलेटेड एंजाइना भी हो सकता है, यानी पेन वगैरह हो सकती है, डिस्निया वगैरह हो सकता है। ठीक है, अच्छा अब आपके पास आ जाएगा जी इसका इलाज आपके पास क्या हो सकता है। तो इसके इलाज में हम लोग कहते हैं ट्रांस कैथीटर एओर्टिक वाल्व रिप्लेसमेंट, एक टेक्निक है हमारे पास, वो टेक्निक हम इस्तेमाल करते हैं।